वेलकम टू हिचकी, अ प्लेस जहाँ खाना सिर्फ खाना नहीं, एक फुल ऑन एक्सपीरियंस है। मैंने बहुत कुछ ट्राई किया। पनीर आली लबाबदार, कुछ खट्टी, कुछ मीठी और रिच। क्रेजी नेम्स राइट? उनके मेन्यूज में नेम ही क्रेजी है। जैसे मेरे पास माँ है, लिट्टी धोखा है, ऑल इज भेल। तो डिस्क्रिप्शन पढ़ के ही ऑर्डर कीजिएगा। आई ऑल्सो ट्राई पैड थाई नूडल्स, पास्ता, गड़बड़ एंड smoked desire with smoke all over the drink. They have multiple outlets and all have good ratings. I have gone to BKC, Ghatkopar, Thane, and their menu keeps upgrading. So do try, like, and subscribe.